हेलो एंड वेलकम गाइस, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम DRX आकिब और आपका मेरे चैनल मेडी ज्ञान पर हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो में रिव्यू करने वाला हूं जोशीना सिरप का। ये सिरप हमदर्द कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। ये सिरप काफ़ी फेमस है और पुराने समय से चला आ रहा है। आज की इस वीडियो में हम आपको जोशीना सिरप के बारे में पूरी तरह से जानकारी देने वाले हैं। पूरी जानकारी के लिए हमारी वीडियो को पूरा देखें और जिसने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले हम बात करते हैं जोशीना सिरप के कंपोजिशन के बारे में। इसमें आपको काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट मिलते हैं, लेकिन इस सिरप में जो 4 इंग्रेडिएंट है वो मेन हैं। पहला है मुलायठी, दूसरा है उन्नाब, तीसरा है अमलतास और चौथा है तुलसी। ये इसके मेन इंग्रेडिएंट हैं। गाइस, अगर हम बात करें किन समस्याओं में जोशीना सिरप का इस्तेमाल किया जाता है, इसके क्या फ़ायदे होते हैं। जोशीना सिरप का इस्तेमाल कफ एंड कोल्ड समस्याओं में किया जाता है। जिन लोगों में मौसम चेंज होते वक्त सर्दी, जुकाम, नाक बहना या फिर आंखों से पानी आना, नज़ले की समस्या होना, नाक में जमा होना, गले में खराश होना, गले में दुखन होना, ऐसी समस्या देखने को मिलती हैं, तो ऐसे लोग जोशीना का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा जिन लोगों में खांसी की समस्याएं हो रही हैं वह लोग जोशीना का इस्तेमाल कर सकते हैं। जिन लोगों की नाक में जमाव हो रहा है, नाक बह रही है, ऐसे लोग जोशीना का इस्तेमाल कर सकते हैं। जिन लोगों को खांसी के साथ सांस लेने में दिक्कत हो रही है वह लोग भी जोशीना का इस्तेमाल कर सकते हैं। जोशीना सिरप के इस्तेमाल से आपका जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है वो क्लियर हो जाता है। इसके अलावा चेस्ट कंजेशन की समस्या में भी जोशीना सिरप फायदेमंद माना जाता है। अगर इसके इस्तेमाल के तरीके के बारे में बात करें तो इसका इस्तेमाल आपको दिन में 2 मरतबा करना है। आपको 10 ml जोशीना सिरप को लेना है, 1 कप गर्म पानी में इसको मिला लेना है और इसको चाय की तरह पीना है सुबह नाश्ते के 1 घंटा बाद, और रात को सोते वक्त भी ऐसा ही करना है। गाइज, अगर बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट अभी तक नहीं दिखा, लेकिन अगर आपको इसके इस्तेमाल से कोई परेशानी दिखे, कोई समस्या हो, तो इस्तेमाल ना करें, डॉक्टर से इसके बारे में सलाह करें। अगर इसके इस्तेमाल से सावधानियों के बारे में बात करें तो गर्भवती लेडी, स्तनपान कराने वाली लेडी, या फिर जिन लोगों का कोई ऑपरेशन सर्जरी हुई हो, या फिर जिन लोगों को एलर्जी जख्म हो रहा हो, तो ऐसे लोग इस्तेमाल ना करें। अपने डॉक्टर से सलाह लें। कभी इसकी ओवरडोज ना लें, किसी और दवा, किसी और ट्रीटमेंट के साथ इस्तेमाल ना करें और बच्चों को इसका इस्तेमाल ना कराएं। ये थी जानकारी जोशीना सिरप के बारे में। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।